नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आशा करते हैं आप सब स्वस्थ होंगे। तो आज हम लेकर आए हैं उर्क्षत चिकित्सा। उर्क्षत की आयुर्वेदिक है। उर्क्षत का मतलब है फेफड़ों में जख्म होना। खांसी, पुरानी खांसी, सूखी खांसी हो या क्षय रोग, टीबी की खांसी हो या किसी प्रकार की इस प्रकार की सर्दी सर्द गर्म होने से जो खांसी बिगड़ जाती है या सूखी खांसी आती है, बहुत ज़्यादा एंटीबायोटिक्स दवाई लेने से, गर्म दवाई लेने से भी इस प्रकार की समस्या हो जाती है। कफ के साथ, बलगम के साथ खून आना या फिर लंबे समय तक खांसी ठीक न होना, इस प्रकार की बीमारियों की जैसे कमज़ोरी की वजह से कफ न निकलना और सूखी खांसी आना, इस प्रकार की बहुत सी समस्याएं हैं जो इसे दवाई से बिल्कुल ठीक हो जाती है। खांसी कितनी पुरानी हो, क्षय की हो खांसी या कोई डॉट्स वगैरह टीबी की दवाई चल रही हो या कोई भी इस प्रकार की समस्या हो, कमज़ोरी हो, भूख कम लगती हो और लगातार खांसी का ठस्सा आता हो या कफ के साथ खून आता हो, छाती में दर्द, पीठ में दर्द और खांसी की वजह से शरीर में दर्द होता है, इस प्रकार की सारी समस्याओं के लिए मैं बता रहा हूँ आज आपको ये बहुउपयोगी और बिना नुकसान वाली दवाई। तो इस दवाई को मैं आपको दिखा देता हूँ। तो दोस्तों, अगर आप इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, इस चैनल पर पहली बार आए हैं, तो इस चैनल HK राजस्थानी आर्ट्स को सब्सक्राइब करें। और अगर आपको वीडियो पसंद आए, आपको फ़ायदा हो, तो आप इसको दूसरों मित्रों में शेयर भी करें। दोस्तों, वीडियो को सब्सक्राइब और शेयर करने का कोई चार्ज नहीं लगता दोस्तों। तो देखते हैं दवाई। इसमें ये दवाई देखिए, बबूलारिस्ट वैद्यनाथ। बबूल कीकर पेड़ होता है, उसकी ये छाल मुख्य औषधि है इसकी। यह बहुत सी बीमारियों में काम करती है। कफ, खांसी, उर्क्षत, रक्तपित्त का मतलब है कहीं भी से खून का निकलना, अतिसार, संग्रहणी, बार बार दस्त लगना आदि बीमारियों में इसका फ़ायदा होता है। मुँह के छाले हो तो भी इसका फ़ायदा होता है। पुरानी खांसी किसी प्रकार की हो तो इससे फ़ायदा होता है। बबूलारिस्ट और दूसरी दवाई है इसके साथ ये द्राक्षारिस्ट। ये दोनों दवाइयाँ मिलाकर आप ले सकते हैं। ये दोनों दवाइयाँ लगभग 15 से 20 ml सुबह शाम खाना खाने के या नाश्ते के बाद बराबर पानी मिला करके ले सकते हैं दोस्तों। इससे जुखाम, पुरानी खांसी दूर होती है, भूख खुल कर लगती है, कमज़ोरी दूर होती है और बहुत सी बीमारियों को ठीक करती है। तो आप इस दवाई को, दोनों दवाइयों को एक साथ ले सकते हैं, द्राक्षारिस्ट और बबूलारिस्ट। इस दवाई का ज़रूर आप फ़ायदा उठाएं और दूसरों को भी बताएं दोस्तों। तो दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में किसी और ट्रीटमेंट के साथ।